कैरी जी, आपको कोई नया साल की बधाई देना चाहता है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए कैरी जी। आपको मेरी तरफ से आपको और आपके पूरे परिवार को हैप्पी न्यू ईयर की ढेर सारी विशेष। कैरी जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर कैरी, प्लीज़ अपना फ़ोन उठा लीजिए।